क्या आप जानते हैं कि अटलांटिक ओशन को कई लोग घातक समुद्र कहते हैं, क्योंकि यहाँ हर साल हजारों लोगों की जान जाती है। यहाँ का मौसम पल भर में ही बदल जाता है और हर साल रहस्यमय हादसों की वजह से कई जहाज डूब जाते हैं। और हाँ, वैज्ञानिकों ने हाल ही में खुलासा किया है कि इस समुद्र में चुंबकीय शक्ति है जो हर साल जहाजों को निगल जाती है। इसी चुंबकीय शक्ति की वजह से जहाज अपने रास्ते खो देते हैं और कभी वापस लौट नहीं पाते। ऐसे ही रोचक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।